हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज हम गीला चिकन होता है ऐसे बनाएंगे। छोटा छोटा करके मैंने पहले दिन में बॉईल करके जो छोटा छोटा पीस करके छोड़ा के रखा था, वो आज हम पकाएंगे। अभी हम थोड़ा प्याज भून रहे हैं, उसको बाद में मैंने तेज़पत्ती और मिर्ची डाल दिया और अदरक लहसुन भी डाल दिए हैं। फिर उसको बाद मैंने मसाला डालेंगे। सब मसाला ज़्यादा कुछ नहीं है, नमक डालेंगे, हल्दी, मिर्ची, जीरा मसाला और गरम मसाला डालेंगे। फिर उसको बाद मैंने थोड़ा सा भून लेंगे मसाला को, फिर नमक डाल दिया। भूनने के बाद फिर मैं उस पर थोड़ा पानी डाल देंगे। मसाला थोड़ा सा भून लेंगे तो और भी अच्छा टेस्टी आएगा, इसलिए थोड़ा सा भून लेंगे पानी डाल के। फिर उसको बाद हम चिकन डालेंगे। फिर चिकन डाल के हम फ्राई करेंगे। फ्राई करते करते फिर पूरा लाल हो जाएगा, फिर खाने में बहुत टेस्टी होता है। मैं भी देखा था यूट्यूब में, देखने के बाद मैं भी ट्राई कर रहे थे, जो देखते हैं खाने में कैसा लगते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद मसाला कैसा हो जाएगा, मसाला का कलर कैसा आ जाएगा, लाल हो गया कलर भी आ गया। फिर उसके बाद हम चिकन डाल देंगे। चिकन डाल दिया मैंने, फिर 2-4 बार हिला के फिर हम भूनने के लिए आराम से थोड़ा धीमी आंच में भूनेंगे। भून भून के पूरा एकदम लाल हो जाएगा। फिर उसके बाद हम गैस के चूल्हा से उतार लेंगे। कि पूरी तरह से लाल भी हो गया। हम फिर टेस्ट करके देखेंगे कैसा हुआ कि नहीं हुआ। थोड़ा सा हम प्लेट में उठाएंगे। उठाने के बाद कैसा टेस्टी होता है कि नहीं होता है, फिर हम चेक करेंगे। तो देखिए मैं थोड़ा सा प्लेट में लाती हूँ, फिर हम खा के ट्राई करेंगे जो कैसा हुआ, टेस्ट हुआ कि नहीं हुआ, चेक करेंगे। फिर उसके बाद हम गैस ऑफ कर देंगे। फिर ऑफ करके हम घर के अंदर कढ़ाई रख देंगे।